जी हम हो गए हम सुना करना है यार, हो गए तो निकलते हैं यार। हम होने जा रहा है, इससे पहले कि कुछ और डिले हो निकलते हैं, क्योंकि बारिश का भी चांस है। अभी इतनी जल्दी भी जाना चाहिए बारिश की वजह से, मुझे कहीं पहले चाहिए थे। चले देखते हैं क्या होता है। यानी मुझे फिर आपको भी कुछ अपडेट दें। समय की हालत तो ऐसे ही है, अब बाहर कभी देख लें। अब डांट और जो अच्छी बात है, काफ़ी शफी पीने का दिल करता है तो चले अपडेट लगे तो आपको करते रहें यार। चले अपना ख्याल रखें, अब नई डेस्टिनेशन पे जाके आपके बात करते हैं। शुक्र खाते को कहाँ पे जा रहे हैं।